तो मैं आया हूँ इस कंप्लेंट पर। इंडोर यूनिट तो ऑलरेडी पहले से ही लग रहे हैं, नहीं लगा कर गया था। तो आज ये 2 आउटडोर लगाने हैं। एक आउटर यूनिट लगेगा इधर इसके बगल में, और दूसरा आउटर यूनिट लगेगा इधर इसके ऊपर। अपना दोनों आउटडोर यूनिट लगकर कंप्लीट हो गए हैं। एक आउटडोर यूनिट ये लगा है इसके बगल में, और दूसरा आउटडोर यूनिट ये लगा है। इसका अपन अभी क्लियर चेक कर रहे हैं। ये मैं तो सेल्फ वैक्यूम मारता हूँ, ये वर्क करता है या नहीं करता है एक्चुअल में, कमेंट में बताइएगा।